नमस्कार दोस्तों, एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम सुबह पीतमपुर से रात को ही निकल गए थे और सुबह हम आ गए यहाँ पे अपना मांगलिया में हमारा काम है। आज का काम हमारा यहाँ का है और बताते हैं आपको मांगलिया का व्यू। और अभी क्या है, हमारा जो गाड़ी है अब खाली होना चालू हुआ है क्या, क्योंकि हमको पता नहीं पड़ रहा था कि कहाँ हमारा माल लगेगा और कहाँ पे खाली करना है, क्योंकि जगह बिल्कुल थी नहीं क्या। अभी हमारा गाड़ी खाली होना चालू हो गया है और चलते हैं, अब गाड़ी वाड़ी खाली करवाते हैं। उसके बाद फिर हम गाड़ी लेके जाएंगे यहाँ से गोडाउन पे गाड़ी खड़ा करेंगे, वहाँ से घर जाएंगे, क्योंकि 2 दिन से हमने नहाया नहीं है। और घर जाके नहा के फिर हम शाम को आएंगे। चलिए दोस्तों, चलते हैं और गाड़ी वगैरह खाली कराते हैं।
पवन पार्टी खत्म हो गई, अपनी गाड़ी भर रही है। देखिए दोस्तों, पार्टी खत्म हो गई और हमारा गाड़ी भी लोडिंग चालू हो गया। और यहाँ से जाना है हमको सीधा गोडाउन। गोडाउन में आज हमारा गाड़ी खड़ा रहेगा, फिर रात को या सुबह निकलेगा हमारा साइड पे भरा ही खड़ा रहेगा। गाड़ी भरी रहेगी ना मजीद? हाँ, चलिए अंदर चलते हैं, अंदर चल के देखते हैं। नमस्कार दोस्तों, हम सुबह 6 बजे गाड़ी गोडाउन पे लगा के और घर आ गए थे। घर आके हम सो गए थे क्या, और कल की आज जो है हमारे पास छुट्टी है, आज हमको जाना पड़ेगा माल वगैरह चेंज करने। तो दोस्तों हम इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। जय हिंद, जय भारत, इस पर